हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको एजुकेशनल, मोटिवेशनल, हेल्थ टिप्स और किचन टिप्स की जानकारी व वीडियोस देखने को मिलती है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहतरीन देसी नुस्खा, जिसकी मदद से आप अपनी व अपने बच्चों की किसी भी तरह की खांसी व जुकाम से निजात पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वैसे तो सर्दियों में खांसी जुकाम होना एक सामान्य बात होती है, लेकिन फ्रेंड्स, खांसी जुकाम का अगर समय पर इलाज नहीं किया जाए तो कई प्रकार की बीमारियों से आप पीड़ित हो सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस बेहतरीन देसी नुस्खे को। तो फ्रेंड्स, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होती है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, तो फ्रेंड्स हमने 1 गिलास पानी लिया है और थोड़ा सा हमने गुड़ लिया है। 2 चम्मच हमने शुगर ली है। 1 चम्मच हमने चाय पत्ती ली है। थोड़ा सा हमने लौंग पाउडर लिया है, जो हमने पहले पीस के तैयार कर रखा था। हमने इलायची पाउडर लिया है और 3 या 4 हमने तुलसी के पत्ते लिए हैं और थोड़ा सा हमने आधा टुकड़ा हमने अदरक का लिया है, जो हमने पहले से ही कूट कर तैयार कर रखा था। तो फ्रेंड्स, इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें एक पतीले की आवश्यकता होती है। इस पतीले में हमें 1 गिलास पानी ऐड करना है। उसके बाद हमें आधा चम्मच चाय पत्ती डालनी है और थोड़ा सा गुड़ डालना है। अगर आप गुड़ खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप 2 चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। और उसके बाद में फ्रेंड्स, हमें ये जो लौंग पाउडर है ये हमें डालना है। ये करीब 3 लौंग हमने पीस कर तैयार करी थी फ्रेंड्स। उसके बाद हमें ये अदरक डालनी है, जो हमने पीस के रखी हुई है। और ये जो 3 या 4 जो हमने तुलसी के पत्ते लिए थे, इनके हम छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे कुछ इस तरह से, वो हमें डालने हैं। और आधा चम्मच हमें इलायची पाउडर डालना है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने इलायची पाउडर लिया है। अगर आप चाहें तो साबुत इलायची लीजिए और उसके दाने निकालकर आप उसको पीस के भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में हमें जो पानी लिया था उसको हमें उबालना है जब तक वो आधा कप ना रह जाए। तो फ्रेंड्स, हमने उसको तब तक उबाला है जब तक ये हमारा आधा कप ना रहे। तो फ्रेंड देखिए, हमारा ये काढ़ा, ये जो देसी नुस्खा है, ये बिल्कुल बनकर पीने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। थैंक यू, बाय बाय।